अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, की हाल चाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करते हैं सारे ठीक होंगे। डैश 2 130 की परफॉर्मेंस चेक करो। हाजी राशिद ऑपरेटर मशीन फार सेल भी हैगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सबसक्राइब करके बेल आइकन दबा दिया जी। रफाकत को रियान रफाकत नाल ला के भरवांदा है।